हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल इंग्लिश विद छगन अरोड़ा। फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के लिए जॉन डन की फेमस पोएम द गुड मैरो की एक लाइन टू लाइन एक्सप्लेनेशन हिंदी में लेकर आया हूं, जिसकी डिमांड आप में से कुछ फ्रेंड्स ने की थी। द गुड मैरो एक उबैड है, एक मॉर्निंग पोएम या मॉर्निंग सॉन्ग है। पोइट और उसकी बिलेवर्ड अभी जस्ट उठे हैं और वो ये पाते हैं कि कल रात कुछ ऐसा हुआ था जिससे उनकी रिलेशनशिप का बैलेंस बदल गया है। जब ये पोएम शुरू होती है तो पोइट रिटोरिकल क्वेश्चंस पूछता है। जब वो बेड से उठता है तो उसके माइंड में पहली बात एक रिटोरिकल क्वेश्चन आती है और वो ये कहता है, आई वंडर बाय माई ट्रूथ। ट्रुथ यानी कि वो ये एक कोलेक्वल एक्सप्रेशन है। इसका मतलब है, हे प्रिय तुम मेरा विश्वास करो। वट दाउ एंड आई डिड टिल वी लव्ड। कहता है कि मैं बहुत बार स्वयं से ये प्रश्न पूछा करता हूं कि प्यार करने से पहले हम लोग क्या किया करते थे। सेकंड क्वेश्चन पूछते हुए वो कहता है, वर वी नॉट वीन्ड टिल देन। वीन्ड का मतलब होता है मदर के ब्रेस्ट से अलग होना। वो कहता है कि क्या तब तक हम सिर्फ माता के दूध पर ही निर्भर थे, यानी कि तब तक हमने मेंटल मैच्योरिटी प्राप्त नहीं की थी। नेक्स्ट लाइन में कहता है, बट सक्ड ऑन कंट्री प्लेजर्स चाइल्डिशली। सक्ड मतलब फेड ऑन, कंट्री प्लेजर्स मतलब चाइल्डिश प्लेजर्स। चाइल्डिशली का मतलब होता है जैसे बच्चों की तरह। तो वो कहता है क्योंकि हमने मेंटल मैच्योरिटी प्राप्त नहीं की थी, इसलिए हम बच्चों के समान लाइफ के चाइल्डिश सिंपल प्लेजर्स पर ही निर्भर करते थे। नेक्स्ट लाइन में और क्वेश्चन पूछता है, और सनोटेड वी इन दी सेवन स्लीपर्स डेन। सेवन स्लीपर्स डेन, ये लाइन एक इल्यूजन है सेवन क्रिश्चियन मैन का, जो कि परसिक्यूशन के डर से एक केव में जाकर छुप गए, जहां वो सो गए और वो 2 शताब्दियों बाद जागे। ये इसी शहर के नवयुवक थे। तो वो कहता है, और क्या हम उन 7 ईसाई युवकों की तरह सो रहे थे? इट वाज सो। वो कहता, हाँ ये सही है, निश्चित ही हम प्रेमी वास्तव में सो ही रहे थे जब तक हमने प्रेम करना शुरू नहीं किया था। बट दिस ऑल प्लेजर्स फैंसी बी। पर वो कहता है कि ये जो अब हमारा वर्तमान जीवन है, वो हमारा जीवित अवस्था का, वेकिंग स्टेज का जीवन है। इफ एवर एनी ब्यूटी, ब्यूटी मतलब ब्यूटीफुल वीमन, आई डिड सी। वो अपनी वो कहता है कि हमने हमारी प्रेजेंट स्टेज की परफेक्ट हैप्पीनेस की तुलना में पास्ट में हमने जो प्लेजर्स एंजॉय किए थे, वो प्लेजर्स हमें अनरियल फील होते हैं। अब वो प्रत्येक सुंदर महिला विच आई डिजायर्ड, जिसकी मैंने कभी पाने की इच्छा की थी, एंड गोट, और जिसे मैंने पाया था, इट वॉज बट ए ड्रीम ऑफ दी। वो तो केवल तुम्हारी एक धुंधली सी परछाई थी, तुम्हारे एक सपना था, सपना मात्र था। नेक्स्ट स्टैंजा में स्टार्ट करता है, सेकंड स्टैंजा है ये, एंड नाउ गुड मोरो टू आवर वॉकिंग सोल्स। अब हमारी जो वॉकिंग स्पिरिट है, हमारी जो आत्माएं जागृत हो चुकी हैं, उनके लिए हमें गुड मॉर्निंग कहना, गुड मोरो मतलब गुड मॉर्निंग कहना चाहिए, क्योंकि अब वो फिजिकल लव के जीवन से जाग गई हैं। विच वॉच नोट वन अनदर आउट ऑफ फियर, और एक दूसरे से बिना डरे, फियर मतलब एक दूसरे से बिना ज्वेलसी किए एक दूसरे को वो प्यार कर रही हैं। और नेक्स्ट 2 लाइनें इस पोएम की एक बहुत ही शानदार कंसीट हैं, जिसके लिए जॉन डन बहुत फेमस हैं। फॉर लव, all love of our sides controls and makes one little room and everywhere। बहुत ही शानदार, बहुत ही ब्यूटीफुल कंसीट है।
यहाँ जॉर्डन सामान्य भाषा में ये कह रहे हैं कि हमारा जो प्रेम है उसने हमारे दिमाग से बाकी सारे सीन्स को, बाकी सारी साइट्स को कंट्रोल कर दिया है, डिस्ट्रॉय कर दिया है। अब सोते या जागते हुए हम दुनिया में केवल एक दूसरे को ही देखते हैं। इस प्रेम ने सारी दुनिया को सिकुड़ कर हमारे इस छोटे से कमरे के रूप में बदल दिया है। ये जो पूरी हमारा जो ये रूम है ये कंप्लीट वर्ल्ड में बदल गया है, क्योंकि हमारी अटेंशन एक दूसरे के ऊपर ही है। इसके बाद जॉन डन इस पोएम में बाकी मेटाफिजिकल पोइट्स की तरह उस समय जो हुई डिस्कवरीज हैं उनका जिक्र करते हैं, जिसके कारण जॉन डन मेटाफिजिकल पोइट्स की सबसे ज्यादा क्रिटिसिज्म करते हैं। अब वो कहते हैं लाइक सी डिस्कवरर्स, यहां बात हो रही है कोलंबस की, जैसे कोलंबस ने नई नई दुनिया की खोज की थी। वो कहते हैं कि लाइक सी डिस्कवरर्स टू न्यू वर्ल्ड्स हैव गॉन। वो कहते हैं कि अब समुद्र में यात्रा करने वाले लोग चाहे नई नई दुनिया की खोजें कर लें, लेट मैप्स टू अदर्स वर्ल्ड्स ऑन वर्ल्ड्स हैव शोन। वो जो साम्राज्यवादी लोग हैं, चाहे वो नए देशों की खोज कर उन्हें अपने नक्शे में दिखाने की उम्मीद करें। लेट अस पोजेस आवर वर्ल्ड ईच हैथ वन एंड इज वन। पर हमें तो अपनी इस प्रेम की दुनिया को पाकर ही संतुष्ट रहना है। प्रेम की इस दुनिया का एक भाग हम में से प्रत्येक खुद है, और हम ही एक दूसरे के लिए एक दुनिया भी हैं। दुनिया के दो हिस्से होते हैं, तो वो कहता है कि हम में से एक भाग मैं हूं और एक भाग तुम हो। माई फेस इन दाइन आई, दाइन मतलब योर। जब मैं तुम्हारी आंखों में देखता हूं तो मुझे मेरा चेहरा नजर आता है। दाइन इन माइन अपीयर्स, और तुम्हारा चेहरा मेरी आंखों में झलकता है। एंड ट्रू प्लेन हार्ट्स डो इन दी फेसेस रेस्ट। इस तरह हमारे चेहरे हमारे दिल को दिखलाते हैं, हमारे प्योर सच्चे दिल को दिखलाते हैं। वेयर कैन वी फाइंड टू बेटर हेमिस्फीयर्स। अब हम दोनों एक दूसरे के लिए दुनिया के हाफ सेमी सर्किल हैं। सेमी सर्किल हैं हम दोनों एक दूसरे के लिए। टू बेटर हेमिस्फीयर्स, हम दोनों एक दूसरे के लिए हाफ सेमी सर्किल हैं, जिससे अधिक अच्छा बेटर सेमी सर्किल हमें मिल ही नहीं सकता है। अब ये सेमी सर्किल के रूप में अपनी विशेषता बताते हैं। वो कहते हैं कि ऊपर वाले सेमी सर्कल में विदाउट शार्प नॉर्थ, वो कहते हैं कि ऊपर वाले सेमी सर्कल में शार्प नॉर्थ का मतलब है कि नॉर्थ के अंदर जो भयंकर ठंड है या जो बहुत बड़ा खड्डा है वो नहीं है। विदाउट डिक्लाइनिंग वेस्ट, और नीचे वाले सेमी सर्कल में पश्चिमी ढाल डिक्लाइनिंग वेस्ट नहीं है। Whatever dies was not mixed equally। अब इन लाइंस में वो सेंट इक्विनस की बात करते हुए कहते हैं, सेंट इक्विनिकस ने ये कहा था कि ऐसे ही व्यक्ति को डेथ आती है जिसके शरीर में एलिमेंट्स अच्छी तरह से मिक्स नहीं होते हैं। Whatever dies, जो मरता है, was not mixed equally, उसके अंदर एलिमेंट्स अच्छी तरह से मिक्स नहीं हुए थे। और लास्ट बहुत ही फेमस लाइन है, इफ आवर टू लव्स बी वन, इसलिए मेरा तुम्हारे लिए और तुम्हारा मेरे लिए जो प्यार है, इफ आवर लव्स बी वन और दाऊ एंड आई लव सो अलाइक, जो मेरा तुम्हारे लिए और तुम्हारा मेरे लिए प्यार है वो अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं, हम दोनों एक दूसरे को अलाइक, रेसिप्रोकेटली, इक्वली अच्छे से प्यार करें। देन नन डू स्लैकन नन कैन डाई, तब हम दोनों में से अगर हम दोनों सच्चे मन से प्यार करें, कोई भी ढीला सा प्यार ना करे, तो हम दोनों प्रेमियों के रूप में अमर हो जाएंगे।
सो आई होप फ्रेंड्स, ये मेरा छोटा सा प्रयास आपको एग्जाम में हेल्पफुल होगा। आपने अपना कीमती समय दिया, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, भारत माता की जय, वंदे मातरम।